মেখলিগঞ্জ স্থানের পুলিশ আজকে একটি বড় সাফল্য পেল গতকাল আনুমানিক রাত আটটা নাগাদ মেখলিগঞ্জ স্থানের রোসে মোহাম্মদ শাহবাজ একটি খবর পান চ্যাংরাবান্ধা বাইপাসের দিকে একটি পিকআপ ভ্যান আসছিল চ্যাংরাবান্ধা বাজারের দিকে পুলিশ এর গাড়ি ওই পিকআপটিকে আটকাবার চেষ্টা করলে গাড়িটি না থেমে খুব জোরে বাজারের দিকে চলে আসার পর ভিআইপি মোড়ের আশেপাশে কোনো এক জায়গায় লুকিয়ে যায় পুলিশ ওই গাড়ির পিকআপের পিছু ধওয়া করে ধরে ফেলে গাড়িটিকে নিয়ে গাড়িটি আটকাবার পর প্রচুর পরিমাণে শুকনো ও উদ্ধার করে গাড়ির চালককে গ্রেপ্তার করে আজকে কোর্টে পেশ করে এবং বাজেয়াপ্ত মালের বিষয়ে পুলিশ তদন্ত করছে এদিকে মেখলিগঞ্জের এসডিপি আশিস পি সংবাদ মাধ্যমকে জানান এর পেছনে কে বা কারা যুক্ত আছে তাদের বিরুদ্ধে আইনি ব্যবস্থাও নেওয়া হবে তদন্ত চলছে नमस्कार दोस्तों मैं संतोष कुमार शर्मा अभी मैक्रीग थाने से न्यूज रिपोर्टिंग कर रहा हूँ मैक्रीग थाने की पुलिस को एक बड़ी सफलता मिली है सफलता यह है मैक थाने के ओसी मेंबर सवास के रिश्ते में कल एक अभियान चला था ये गाड़ी पिकअप वैन जो सिलीगुड़ी की तरफ से या कुछ बिहार की तरफ से कहीं गाड़ी आ रही थी और चंगाबंदा की तरफ आ रही थी मेकीगंज थाने की पुलिस ने उस चंगा के पेट्रोल पंप के आसपास में रोकने की चेष्टा की गाड़ी भारी स्पीड में आके चंगड़ाबंदा के किसी एक गली के अंदर में घुस गई थी बाद में गाड़ी की पुलिस ने खोजबीन की उस गाड़ी को वहां से बरामद किया और थाने में ले गया उस गाड़ी के अंदर में भारी मात्रा की सुपारी और पान मसाला का गुटखा वगैरह जर्दा सब कुछ में बरामद हुआ है और एक ड्राइवर को भी गिरफ्तार किया गया है आज ड्राइवर को कोर्ट में पेश किया है और सामान की अभी पुलिस कार्रवाई कर रही है ये कहां से माल आया है कौन माल लेके आया है क्या है नहीं है इस पे कार्रवाई पुलिस कर रही है ये जानकारी मेक्सिकन के एसडीपीओ आशीष पी सुब्बा ने दी है मेक्सिकन थाने से संतोष कुमार शर्मा सीमा समाचार